हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर वरुण राजपाल, एलर्जी स्पेशलिस्ट। आज हम देखेंगे ये स्प्रे, नेजल स्प्रे कैसे यूज़ करते हैं। आपको ऐसे इसको होल्ड करना है 2 उंगली के बीच में और इसको प्रेस करना है। इससे शावर जैसा स्प्रे निकलेगा जो आपको नोस्ट्रिल्स में डालना है। इसको कैसे यूज़ करेंगे, आगे अपना हेड को नीचे बेंड कीजिए, एक नोस्ट्रिल को बंद कीजिए, दूसरे नोस्ट्रिल के अंदर ये स्प्रे डालिए और स्प्रे कीजिए। फिर दूसरे नोस्ट्रिल को बंद कीजिए, दूसरे में अंदर डाल के स्प्रे कीजिए। 3 बातों का ध्यान रखें। जब आप ये स्प्रे लें तो इसको जोर से अंदर ना खींचें, ऐसे बिल्कुल ना करें। हेड को पीछे बिल्कुल ना करें और स्लीपिंग पोजीशन में या लेटी हुई पोजीशन में बिल्कुल ना जाएं। थैंक यू।